एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे कहना चाहूँगा, वो है स्नोरिंग। तो कई बार लोग स्नोर करते हैं रात को और उन्हें लगता है कि स्नोरिंग इज़ अ साइन ऑफ डीप स्लीप, गुड स्लीप, बट एक्चुअल में ऐसा नहीं होता। कई बार स्नोरिंग इज़ अ सिम्टम ऑफ समथिंग कॉल्ड ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। इसमें नींद में हम प्रॉपरली सांस नहीं ले पाते और इस वजह से बॉडी में कई प्रॉब्लम्स आ सकते हैं।